الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كلامه المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم قابل قدر احترام معزز بھائیو اور عزیز ساتھیو الحمدللہ آج تراویح میں سورۃ المائدہ کی تلاوت کی گئی یہ سورۃ احکام کے اعتبار سے نزول میں سب سے اخیر میں اتاری گئی ہے اس سے پہلے جن صورتوں میں احکام دیے گئے بسا اوقات انہیں تبدیل کر دیا گیا کسی حکم کو منسوخ کیا گیا اس کی جگہ اللہ تعالیٰ نے دوسرا حکم اتارا مگر اس سورہ مائدہ کو سب سے اخیر میں اس لیے اتارا کہ اب اس کے بعد نہ کوئی حلال ہوگا نہ کوئی حرام ہوگا جتنی چیزوں کی حلت و حرمت کو اللہ تعالیٰ کو بیان فرمانی تھی اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں ارشاد فرمائی ہے اور پھر اس آیت کے اخیر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم آج ہم نے آپ پر آپ کا دین مکمل کر دیا ہے جب دین مکمل ہو گیا تو اب اس کے بعد کوئی حلت و حرمت کی بات پیدا نہ ہوگی قرآن کریم کا ارشاد ہے حرمت علیکم المیتہ اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے مردار کو مردار کہتے ہیں اس جانور کو جو اپنی فطری موت مر گیا ہو یا اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا ہو غیر شرعی طریقے پر جو جانور ذبح ہو جاتا ہے اس کا بھی حکم مردار کا ہے مردار کا کھانا اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے والدم اللہ تعالیٰ نے دوسری چیز ارشاد فرمائی خون حرام ہے دم مسفوح جو بہتا ہوا خون ہے وہ خون حرام ہے تیسرا وما اہل لغیر اللہ بہ اللہ کے علاوہ کے نام پر جو جانور ذبح کیا جاتا ہے وہ بھی حرام ہے اب ہم کچھ تفصیل اس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ جانوروں میں کون سا جانور حلال ہے کون سا حرام ہے جو حلال ہے اس کی حلت کی کیا وجہ ہے اور جو جانور حرام ہے اس کی حرمت کی کیا وجہ ہے چنانچہ تین قسم کے جانور ہوتے ہیں ایک ہوائی جانور ہیں ایک دریائی جانور ہیں اور ایک خشکی کے جانور ہیں ہوائی جانور یعنی چرند و پرند ہیں اس میں بھی دو قسم ہوگی جن میں سے ایک قسم حرام ہوگی جس کا کھانا اور ایک قسم حلال ہوگی جسے کھایا جا سکتا ہے ایک وہ قسم جو حرام ہے جسے نہیں کھایا جا سکتا وہ ایسے پرندے ہیں جو اپنے پنجوں سے شکار کرتے ہیں اپنے شکار کو پنجوں سے دبوچتے ہیں جیسے چیل ہے شاہین ہے گیدڑ ہے وغیرہ وغیرہ یہ وہ پرندے ہیں جو پنجوں سے اپنا شکار کرتے ہیں انہیں کھانا حرام ہے دوسری پرندوں کی وہ قسم ہے جو اپنی چونچ سے اپنا شکار کرتے ہیں بطخ ہے کبوتر ہے فاختہ ہے اسی طریقے پر جو ہے تیتر ہے یہ وہ پرندے ہیں جو اپنی چونچ سے اپنا شکار کرتے ہیں انہیں کھانا جائز ہے دوسرا جو بحری اور سمندری جانور ہیں مچھلی ہے کھیکڑا ہے جھینگا ہے اور بہت ساری چیزیں جو سمندری ہیں ان کے سلسلے میں کچھ اختلاف ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दलील है, उहिल्ल लना मैततान अल्हूत वल जराद, समंदर की पानी के दो मुर्दार हमारे लिए हलाल करार दिए गए हैं, एक मछली है और दूसरा टिड्डी है। तो चुनांचे अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक मछली के अलावा जो बकिया जानवर हैं, जो बकिया समंदरी जो चीज़ें हैं, वो नहीं खाई जा सकती। इनके बर मुकाबिल इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक थोड़ा उसअत ज़्यादा है। उनके यहाँ पर भी दलील है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अत्तुहूरु माउहु वल्हिल्लु मैततुहु, समंदर का पानी पाक है, उसका मुर्दार हलाल है। यानी जिस किस्म के भी जो जानवर समंदर में पाए जाते हैं वो सब के सब हलाल होंगे, सिवाय चंद चीज़ों के जो ज़मीन पर हराम है। मसलन ज़मीन का कुत्ता हराम है, समंदरी कुत्ता भी हराम है। ज़मीन पर रहने वाला सुअर हराम है तो समंदरी सुअर हराम है। ज़मीन पर रहने वाला इंसान हराम है तो समंदरी इंसान भी हराम है। इसके अलावा जो भी जैसे खेकड़ा है, झींगा है, इसके खाने के जवाज की सूरतें आइम्मा किराम के नज़दीक हैं। अब सवाल ये आता है कि क्या आम इंसान जो अक्सर सवाल करते हैं, जो अहनाफ जो हनफी उल मसलक से भी ताल्लुक़ रखते हैं, इसमें क्या किया जाए झींगा और खेकड़े के सिलसिले में? तो उसमें एक राय ये भी है, जैसे मुफ्ती तकी उस्मानी की और दीगर इस ज़माने के उलमा की राय यह है कि झींगा जहाँ तक है वो मछली की कबील से है, उसको खाया जा सकता है। इसमें एक अहकर की ज़ाती राय ये रहेगी कि इस सिलसिले में अगर कोई इंसान झींगा या खेकड़ा खाना चाहता है तो उसे रोका न जाए, और जो न खाता हो उस पर दबाव न डाला जाए कि आप इसको खा लीजिए। यह इंसान की अपनी फितरत पर महमूल होगा, जिस इंसान को उसमें खाने की तबीयत की तरफ मैलान ज़्यादा हो तो खा ले, उसे न रोका जाए, और जो नहीं खाता है उस पर खाने की कोई इकरा और ज़बरदस्ती भी न की जाए। वल्लाहु आलम। अब तीसरे जानवर वह हैं जो ज़मीनी जानवर हैं, इसमें कदर तफसील है। ज़मीनी जानवर में भी तीन किस्म के जानवर होंगे। पहले वो जानवर हैं जिसमें बिल्कुल या खून ही नहीं होता है, उसका खाना हराम है। मिसाल के तौर पर मकड़ी है, मच्छर है, मक्खी है, चूंटी है, मकोड़ा है, झींगर है, ये इस तरीके के ये कीड़े मकोड़े हैं, हशरातुल अर्द हैं, इनमें बिल्कुल खून नहीं होता है, इसका खाना हराम है। दूसरी किस्म वो है जिनमें खून तो होता है मगर दमे मसफूह बहता हुआ खून नहीं होता है। मसलन सांप है, बिच्छू है, और इसी तरीके से छिपकली है, गिरगिट है, इस तरीके के और भी बहुत सारे वो चीज़ें जो है जानवर हैं जिनमें खून तो होता है मगर बहता हुआ नहीं होता है, तो इसे भी जो है हराम करार दिया गया है। उसके कुछ वजूहात भी हैं। सांप के हराम होने की एक वजह यह भी है कि सांप में बुजदिली होती है, उसके पीछे थोड़ा सा आवाज़ की जाए तो वो अपनी बिल की तरफ घुसता है। इंसान को मना किया गया है कि कहीं सांप और इस तरीके के चूहे और घूस वगैरह खाने से इंसान में बुजदिलानापन की सिफत पैदा हो सकती है। दूसरा, सांप की एक वजह यह भी जो है वो माहिरीन ने, उलमा ने लिखा है, उलमा माहिरीन ने यह लिखा है कि उसमें डसनी की जो सिफत होती है, चाहे लाख मालिक उसे दूध पिलाए, उसके साथ में खैरखाई का मामला करे, एक वक्त वो आता है कि अपने मालिक को ये डस लेता है। तो ये जो सिफत है ये बदतरीन सिफत है, इसकी वजह से सांप को भी जो है वो मना किया गया है। एक बात साथ में ये भी समझते चले हम लोग कि आजकल के हालात में इंसान की दो किस्में हैं। एक किस्म तो वो है कि हरचे आमद दर घसीट, आम बाशा दिया खबीर, कि जो भी आए बस उसको खा लिया जाए, जैसे चाइना के और दीगर ममालिक के लोग होते हैं, सांप हो, बिच्छू हो, कीड़े हो, मकोड़े हो, मेंढक हो, हर किस्म की चीज़ को वो खाना जो है वो चाहते हैं और वो खाते हैं। एक इंसानों की वो किस्म है जो बिल्कुल ही किसी चीज़ को जो है वो खाना पसंद नहीं करते, वो वेजिटेरियन है, वो समझते हैं कि नहीं ये एक जीव है, एक जान है, इसको इस पर जुल्म होगा अगर इसे खाया जाए। अल्लाह ताला शरीयत मुतहरा में हमें बात समझाता है कि ऐसा ना हो कि आप हर किस्म को खाते रहो, ऐसा भी ना हो कि हर किस्म को आप मना कर दो। जो चीज़ें हमने आपके लिए हलाल की हैं उसमें से खाते रहो, जो चीज़ें हराम करार दी हैं उससे बचते रहो। तो दूसरी किस्म ये थी। तीसरी किस्म वो है जिनमें खून होता है। अब उसमें तफसील ये होगी कि उसमें दो किस्म बनेंगे।
एक किस्म वो है जो पालतू होगी, एक किस्म वो होगी जो वहशी और जंगली होगी। कुछ जानवर वो होते हैं जो इंसान अपने घरों में जिन्हें पालता है, और कुछ जानवर वो होते हैं जो जंगल में रहते हैं, दरिंदे और जो है वो इस तरीके के। तो अब उसमें देखेंगे वहशी और जो जंगली है उसमें दो किस्म होगी। जो जानवर शिकार करते हैं और जो जानवर में दरिंदगीत पाई जाती है उसका खाना हराम है, जैसे शेर है, चीता है, तेंदुआ है, इस तरीके के और भी जो जंगली कुत्ते हैं वो इस वजह से हराम है कि इनमें दरिंदगी की सिफत पाई जाती है, इसलिए उसको मना किया गया। जंगल ही के दूसरे जानवर जिनमें दरिंदगी पाई नहीं जाती, मिसाल के तौर पर नील गाय है और जो है बारासिंगा है, हिरन है, और जो इस तरीके की जो चीज़ें हमें मिलती हैं जंगलों में उसमें दरिंदगी न होने की वजह से उसका खाना हलाल और जायज़ है। दूसरी किस्म जो पालतू जानवर की है, जो घरों में इंसान पालता है, वो ऊँट है, गाय बैल भैंस है, बकरा और बकरी है, कुत्ता और बिल्ली है, ये घरों में पाले जाते हैं। अब इनमें से कुत्ते का जहाँ तक ताल्लुक है और बिल्ली का जहाँ तक ताल्लुक है, ये दोनों भी हराम है। उसकी हुर्मत की वजह यह है कि कुत्ते में माशाल्लाह काफ़ी बेहतरीन सिफात का वो हामिल होता है, वफादारी उसमें होती है। सूरह कहफ में भी अल्लाह ताला ने जो वाकिया बयान फरमाया अस्हाब कहफ का कि 309 साल तक वो लोग गार में सोते रहे, जो एक उनमें से एक बावर्ची था बादशाह का, उसके साथ में उसका कुत्ता हो लिया और 309 साल तक उनके गार के मुंह पर वो बराबर बैठा, उनकी हिफाजत करता रहा। यह है कि चंद वक्त की रोटी खिलाने पर वो कुत्ता इंसान के साथ इतनी ज़्यादा वफादारी करता है, इतनी बेहतरीन खूबी उसमें होती है। इसी तरीके पर जो लोग इशा की नमाज पढ़े बगैर सो जाते हैं, किसी ने उससे पूछा क्यों भोगता है, तो कहता है मैं फज्र तक ऐसे लोगों पर लानत करता हूँ जो बिला इशा की नमाज पढ़े सो जाते हैं। किसी ने पूछा कि अपना मुंह छुपाए क्यों रहता है सुबह के वक्त में फज्र की अजान के बाद, वो कहता है जो लोग बगैर फज्र की नमाज पढ़े हुए अपने कारोबार के लिए निकलते हैं मैं ऐसे मनहूस चेहरे देखना पसंद नहीं करता हूँ, वगैरह वगैरह। ऐसी खूब बेहतरीन अकसाम जो है सिफात कुत्ते में पाई जाती हैं, मगर एक रजील सिफत उसमें जो पाई जाती है वो ये है कि वो कौम की हमदर्दी नहीं रखता है। कौमी हमदर्दी उसमें न होने की वजह से उसे हराम करार दिया गया है। क्या माना हुआ कि ये कि वो खुद भी नहीं खाता है और किसी को खाने भी नहीं देता है। जैसे जंगल में कोई एक बड़ा जानवर बैल अगर मर के पड़ा हुआ हो तो जो कुत्ता पहले वहाँ पहुँचेगा वो उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाता रहता है, अगर कोई और दूसरा कुत्ता उसे खाने के लिए आएगा तो उसे मना करेगा, शाम तक ऐसा ही रहेगा, न खुद खाएगा न किसी और को खाने देगा और शाम में खुद निकल जाएगा। ये बड़ी बदतर सिफत होने की वजह से इसको हराम करार दिया गया है, हत्ता कि इसे घर में लेने से भी मना किया गया है। तीन जगह पर अल्लाह ताला ने इस आयत की अगली आयत में इरशाद फरमाया, तीन मौके से कुत्ते को पाला जा सकता है। एक घर की हिफाजत के लिए, जहां चोर और डकैतों का कोई अंदेशा हो और घर में जो है वो जंगल में घर हो तो घर की हिफाजत के लिए घर के बाहर के हिस्से में उसे बांधा जा सकता है। दूसरे खेत की हिफाजत के लिए, जहां इंसान काश्तकारी करता है, जंगली सुअर वगैरह उस खेत को बर्बाद कर सकते हैं तो उसके हिफाजत के लिए। तीसरे शिकार के लिए इंसान कुत्ते को पाल सकता है। उसके फिर तरीके अल्लाह ताला ने बताए कि जब कुत्ते को हम शिकारी बना के जानवर पर भेजे तो वो क्या तरीके होंगे वो समझ लीजिए। तो ये कुत्ते को इस वजह से जो है मना किया गया है। बिल्ली को इस वजह से मना किया गया है कि उसमें चोरी की सिफत होती है। घर में खूब आप खिलाइए पिलाइए बिल्ली को, मगर किसी दिन दूध रखा हुआ हो और थोड़ी देर के लिए अगर घर के मालिक गाफिल हो जाएं तो वो दूध को चट कर जाती है। चोरी की सिफत की वजह से बिल्ली को भी हराम करार दिया है। इसके साथ में इन दोनों में भी दरिंदगीत भी होती है, चूहे का खाना, घूस का पकड़ना वगैरह, इसी तरीके से कुत्ते में भी दरिंदगी होती है, इस वजह से इन्हें मना किया गया है। अब बचे वो जानवर जो पालतू हैं, ऊंट है। ऊंट के अंदर इस वजह से भी उसकी हिल्लत की वजह यह है कि उसमें एक इस्तगना होता है, गिना होता है और अच्छी सिफत होती है ऊंट में, इसलिए उसको जायज़ करार दिया गया है। दूसरे
जो बकरा और बकरी हैं उसमें आजिज़ी और मस्कनत होती है। अम्बिया अलैहिस्सलाम को अक्सर अम्बिया को अल्लाह तबारक व तआला ने बकरियाँ के चराने पर लगाया, क्योंकि उसमें जो आजिज़ी और मस्कनत होती है वो बड़ी काम की चीज़ होती है, इसकी वो शराफत की वजह से। घोड़ा पहले खाया जाता था, हलाल था शरीयत इस्लामिया में, मगर घोड़े में शराफत भी और जवामर्दी होती है, जंग के और जिहाद के काम में उसे लाया जाता है और उसकी नस्ल बहुत कम होती है। यूं ही अगर घोड़ों को जो है वो खाया जाता रहे तो जो है उसकी नस्ल के ख़त्म होने का, फिर जंगों में और बार बिरादरी के काम में लाने के लिए दिक्कत पेश आ सकती है। फिर चुनानचे उसे बाद में हराम करार दिया गया। तो ऊंट में गैरत होने की वजह से, बकरियों में मस्कनत होने की वजह से हलाल करार दिया गया है, तो उसे खाया जा सकता है। अब पालतू जानवरों में एक होता है गधा, उसे हराम करार दिया गया है। उसकी दो वजह हैं हराम करार दिए जाने की। एक वजह तो यह है कि गधा जो है वो बेवकूफ़ होता है और जादूगरी से इसका ताल्लुक ज़्यादा होता है। दूसरी चीज़, गधे में मुशाबहत होती है शैतान की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें शैतान से बचने के लिए आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम पढ़ो, और जब गधे की पुकार सुनो तो भी आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम पढ़ो, मालूम यह हुआ कि गधे के अंदर भी शैतनत होती है। इस वजह से उसकी बेवकूफ़ी और शैतनत की वजह से उसे हराम करार दिया गया है। अब देखें, गोश्त में दरअसल हुरमत है। कोई भी गोश्त हो, चाहे बकरे का हो, भैंस का हो, ऊंट का हो, असल में हराम है। उसे हलाल करना ज़रूरी है। जब तक उसे हलाल नहीं किया जा सकता, गोश्त के अंदर हुरमत पाई जाती है। मिसाल के तौर पे कोई ऊंट का जो है वो गोश्त काट करके ले करके आए तो वो गोश्त हराम होगा। उसे जब तक ज़ुबह के तरीके जो शरीयत इस्लामिया में बताए गए हैं उसके मुआफिक जब तक ज़ुबह न किया जाए वो गोश्त हलाल नहीं हो सकता है। तरकारियों में दरअसल हिल्लत है, वो पाक हैं, वो जब तक नापाकी का हुक्म मालूम नहीं होता है वो तरकारियां जो है वो हराम नहीं होगी, वो पाक रहेंगी। गोश्त में उल्टा है, वो असल में हराम है जब तक हिल्लत की सूरत, ज़ुबह की सूरत जो है वो सही तरीके से पेश नहीं आएगी, वो हलाल नहीं होगी। अब इसमें आखिर में एक चीज़ बचती है जिसको अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वो लहमुल खिंजीर, इसे अलाहिदा पेश किया, खिंजीर का गोश्त। खिंजीर का गोश्त ही नहीं बल्कि खिंजीर का चमड़ा हो, उसके बाल हो, उसके नाखून हो, उसके खुर हो, हर चीज हराम है। हत्ता कि फुकहाए हनफी ने यह भी लिखा है, अगर किसी के जेब में सुअर का बाल हो और नमाज पढ़े तो उसकी नमाज फासिद होगी। तो इतना टॉप टू बॉटम जो है ये जानवर नापाक है, हराम है, बल्कि शरीयत मोहम्मदी के अलावा जितनी शरीयत अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है उन सब अंबिया की शरीयतों में भी ये जानवर हराम था, और आज भी तौरे तो इंजील के कई सफहात इससे लबरेज़ हैं कि वो जानवर हराम है, मगर उन्हीं की कौमों ने, यहूदियों और नसरानियों ने उसे जायज़ करार दिया और उसे खाते भी हैं। बल्कि 25 दिसंबर से लेकर के 1 तारीख तक, 1 जनवरी तक हजरत ईसा के नाम पर नऊज़ु बिल्लाह शराबें पी जाती हैं, सुअर का गोश्त खाया जाता है, जुआ खेला जाता है। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ज़मीन पर दोबारा तशरीफ़ लाएंगे तो बहुत सारे कामों में उनके जिंदगी के मिशन में यह होगा कि वो सलीब को तोड़ेंगे और इस जमीन से, इस पूरी दुनिया से सुअर का खात्मा करेंगे। यकसुरु सलीब व यकतुलुल खिंजीर, खिंजीर को कत्ल करेंगे, पूरे आलम से, पूरे वर्ल्ड से उसका खात्मा किया जाएगा। साथ ही में एक बात भी जिक्र करता चलूं, अफसोस की बात यह है कि सुअर की जो साखत है बालों की, दोनों तरफ से जो हिस्सा है उसका, बालों का जो है वो प्लेन होता है, और पीठ और रीढ़ की हड्डी के जो बाल होते हैं उसके उभरे हुए होते हैं। यही स्टाइल, हेयर स्टाइल ईसाइयों ने अपनाया। अफसोस है मुसलमानों के उन बच्चों पर जो ये हेयर स्टाइल, जो सुअर का हेयर स्टाइल है, खिंजीर हेयर स्टाइल है, उसको अपनाते हैं, कनपट्टी के दोनों तरफ से बालों को बारीक करते हैं, सर के तालू के बीच के बालों को खड़ा करते हैं और ये फख्र महसूस करते हैं कि हमने बेहतरीन तरीके से हम अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो हेयर स्टाइल किया है। ये किसी और का नहीं, ये सुअर का हेयर स्टाइल है जिनको ईसाइयों ने अपनाया है, आज मुसलमान अपना रहे हैं। इससे परहेज़ करना चाहिए, ऐसे बच्चों को ऐसे कामों से जो है एहतियात करनी चाहिए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो बताए हुए तरीके के मुताबिक बालों को रखना चाहिए। यह था खिंजीर का मसला। अब जानते हैं कि उसकी हुरमत क्यों है, ये जानवर असल में हराम क्यों है, इसकी इतनी ज्यादा शिद्दत से हुरमत क्यों बयान की गई है। उसकी दो वजह हैं। एक वजह यह है कि यह नापाकी खाता है,
गंदगी खाता है, जो जानवर गंदगी खाएगा उसमें गंदगीपन की सिफत पैदा होगी, अगर ये इंसान खाएगा तो वो भी गंदा बनेगा। दूसरी जो अहम जो जो हुरमत की वजह ये है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जब किसी कौम पर गुस्सा होते हैं और अजाब मुसल्लत करते हैं तो दो शक्लों में अल्लाह ताला ने अजाब को मुसल्लत किया है, एक बंदर की कूनू क़िरदतन खासीन, तुम जलील बंदर हो जाओ, दूसरे सूअर की। इन दो चेहरों पर अल्लाह ताला ने पुरानी कौमों को अजाब दिया है, इस वजह से भी बंदर को और सूअर को हराम करार दिया गया है। तीसरी इसकी अहम वजह सूअर की यह है, खिंजीर की यह है कि जब यह बालिग होता है तो सबसे पहले अपनी माँ के साथ मुंह काला करता है, दूसरे जानवर ऐसे बेहया नहीं होते जितना ये बेहया होता है। जब इंसान सूअर का गोश्त खाएगा तो लाजिमन बेहयाई उसकी ज़िंदगी में आएगी, वो अपने कपड़े उतार करके दुनिया में घूमेगा, जैसे यूरोप की दुनिया में हम आजकल देख रहे हैं, ये वो सूअर खाने की खसलत से जो है वो पैदा हो रहा है, इससे बिल्कुल बचना चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाया वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, अल्लाह के अलावा नाम पर जो ज़बह किया गया जानवर है वो भी हराम है। अब ज़बह करने वाला मुसलमान भी है और शरीयत के मुताबिक ज़बह कर रहा है, मगर नीयत अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर जो है वो कुर्बान करने की है तो वह जानवर हराम होगा। तफसीर इब्न कसीर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 480 में अल्लामा इब्न तफसीर अल्लामा तफसीर इब्न कसीर ने यहाँ तक लिखा है, जो मुसलमान इस तरीके के काम करता है अल्लाह के अलावा नाम पर ज़ुबा करता है वो कुफ्र वाला काम करता है, उन्हें उससे तौबा भी करनी चाहिए। बहरकैफ अल्लाह के अलावा के नाम पर किसी जानवर को ज़ुबा नहीं करना चाहिए, वह हराम हो जाएगा। किसी नबी किसी वली किसी फरिश्ते के नाम पर जो है वह ज़ुबा नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला ने फिर कुरान मजीद की आयत में फरमाया कि जानवर की कुछ तफसीलात वो थी जिन्हें ज़ुबह करने के तरीके अलग थे, अल मौकूदा अल मुनखनिका अल मुतरद्दिया अन नतिया, ये वो जानवर हैं किसी को गला घोट दिया जाता था या गला मार दिया जाता था, जानवर को खड़ा करते थे, पीठ से यानी कि गर्दन के पिछले हिस्से से उस पर तलवार चलाई जाती थी, गर्दन जिस्म से अलग होकर गिर जाती थी, इसमें जानवर को बड़ी दिक्कत और तकलीफ पेश आती थी। दूसरा तरीका यह था कि ऊंचाई से उसे जमीन पर फेंक दिया जाता था, वो लुढ़कते हुए गिर जाता था और मरने के बाद उसे खाया जाता था। तीसरा तरीका यह था कि धारदार पत्थरों से और लकड़ियों से उसे मार मार कर उसे मौत की घाट उतार दिया जाता, उसके बाद खाया जाता था। अल्लाह ताला ने इस सब तरीके जो जुल्म होता है जानवरों पर उससे मना किया गया, मना करके फिर तरीका बताया ज़ुबह करने का कि उसके सामने चाकू तेज न किया जाए, किबला रुख लिटाया जाए, ज़ुबह से पहले पानी पिलाया जाए, उसके पैरों को बांधा जाए, फिर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर बोल करके जानवर को ज़बह किया जाए, यह तरीक़ेकार बताया गया। अल्लाह ताला ने फरमाया कुलू मिन अत्तय्यिबाति वअमलू सालिहन, पाकीज़ा रिस्क इंसान खाएगा तो अच्छे अमल ही उसकी ज़िंदगी से वजूद में आएंगे। इंसान अगर गलत माल खाएगा नापाक माल खाएगा, चाहे वो काबे का गिलाफ पकड़ करके भी अगर वो रो करके अल्लाह से दुआ मांगे, जिसका खाना हराम हो पीना हराम हो, अल्लाह के पास उसकी दुआ उसके सर से ऊपर भी नहीं जाती। तो इसके लिए ज़िंदगी में बेहतर अमल करने के लिए पाकीज़ा रिस्क का खाना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने हमें सूरतुल माईदा में बहुत तफसील के साथ में ये चीज़ें बता दी हैं। अब आखिर में एक चीज़ वो है कि हलाल जानवर जो बकरा है बकरी है ऊँट है गाय है बैल है, इनके कौन सी चीज़ें जो है वो खाई नहीं जा सकती हैं, ये अक्सर लोग सवाल करते हैं, इसलिए समझता हूँ कि इस पर कुछ तफसील हो। तो पहली चीज़ तो खून है, जिसको अल्लाह ताला ने नस कतई से कुरान मजीद से ये साबित किया है कि वद्दम, खून को बिल्कुल खाया नहीं जा सकता, चाहे उसे पकाया जाए गर्म किया जाए कुछ भी किया जाए, खून हलाल नहीं हो सकता है। उसके अलावा जो चीज़ें हैं इसकी सरीह जो है रिवायत न कुरान में है न हदीस में है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना नहीं किया है, तो बाद हज़रात ये कहते हैं कि जा कहाँ इसकी दलील है, दलील तो नहीं मिलेगी, मगर एक अक्ल सलीम एक अच्छा इंसान ऐसी चीज़ों को खाना पसंद नहीं करेगा, उसकी तबीयत का मैलान उस तरफ नहीं होगा। मिसाल के तौर पर नरक पेशाब का रास्ता है, जैसे बैल है तो उसके पेशाब का रास्ता, गाय है या बकरी है तो उसके पेशाब का रास्ता, ये इंसान अच्छा इंसान एक सलीमुल फितरत इंसान इसे खाना पसंद नहीं करता है, इसलिए उसको मकरूह तहरीमी उलमा ने लिखा है। इस तरीके से जो है पित्ता हो गया, जो कलेजे के साथ में लगी हुई एक कड़वी थैली होती है
उसको कोई इंसान नहीं खाता है, जुबह करते वक्त अगर फट जाए तो पूरा खून जो है वो कड़वा हो जाता है, तो पित्ते से जो है वो मना किया गया है। इसी तरीके से फोते जो नर के होते हैं, बैल के और बकरे के जो फोते होते हैं, जो इसमें पेशाब और दूसरी गंदगी जमा होती है, वो जो इसको कपूरे कहते हैं, इसको भी मना किया गया है। और इसी तरीके से मसाना है, छठे नंबर की चीज़ मसाना कहते हैं, पेशाब की थैली को, उसको भी जो है नहीं खाना चाहिए। सातवां है गुदूद, यानी कि चमड़े में और गोश्त के बीच में एक गांठ पैदा होती है जो गोश्त का हिस्सा तो नहीं होता है मगर वो एक्स्ट्रा निकला हुआ रहता है और उसमें भी जरासीम होते हैं, उसको काट के फेंक देना चाहिए, उसे भी तबीयत खाने को जो है नहीं मानती है। ये सात चीज़ें हैं जिसको शरीयत में बल्कि फुकहा ने जो है इसको मना किया गया, इससे बचना चाहिए। बहरहाल ओझड़ी खाई जा सकती है, आंते खाई जा सकती है कि जो है गुर्दे खाए जा सकते हैं, कलीजी खाई जा सकती है, बशर्त यह कि ओझड़ी और आंतों को खाने के लिए उसको क्लीन और साफ करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि वो जो है वो ओझड़ी में जो है नजासत होती है, तो उसकी झल्ली निकालना और उसको गर्म पानी से अच्छी तरीके से साफ करके अगर कोई इंसान खाना चाहे तो उसे मना नहीं, वो खा सकता है। तो ये चंद बातें थी हलाल और हराम जानवर के मुतालिक जो आज की तफसीर में हमें पता चली है। इसके मुतालिक जो है वो खूब सोचना चाहिए कि कहीं गलत गिज़ा हमारे पेट में न जाए, खसूसियत के साथ जिस जगह से हम लोग जानवर जो है वो लेते हैं, गोश्त लेते हैं, बकरा हो या बड़ा हो या मुर्गी हो, उसके ज़ुबह करने वाला कौन है, कैसे ज़ुबह करता है। काफिर का ज़बीहा हलाल नहीं है, मुसलमान ही का ज़बीहा है। तो जो ज़ुबह कर रहा है उसको ज़ुबह के औसाफ़ पता हो, जहाँ से हम गोश्त ले रहे हैं वहाँ पर हमें यकीनी तौर पे पता हो कि यहाँ गोश्त सही मिलता है, उस पर भरोसा किया जा सकता है। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमको जो है वो खाना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम को शरीयत मुतहरा के मुताबिक हलाल व हराम समझ करके ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।